मुझे भी सेव दो ना खाने को। मुझे बहुत भूख लगी है। मुझे ठंड भी लग रही है। 2 दिन हो गए आपने कुछ भी खाने को नहीं दिया। प्लीज चाची, मुझे भी दो ना खाने को। चुप रहो, जब देखो तब मेरे खाने के पीछे पड़ी रहती है। जाओ जाके घर के सारे काम खत्म करो। बर्तन भी धो देना, सफाई भी कर देना। और हाँ, काम समाप्त करके पहाड़ी वाले पेड़ से मीठे मीठे सेव लेकर आना। चाची, इतनी ठंड में मैं सेव लाने पहाड़ी पर कैसे जाऊंगी? बाहर बहुत ठंडी है। सोना, मेरी बात ध्यान से सुन। अगर तुझे इस घर में रहना है तो घर के सारे काम तुझे ही करने पड़ेंगे। मैं कुछ नहीं सुनना चाहती हूँ। और ये ठंड लगने का बहाना तो बिल्कुल नहीं चलेगा। जब देखो तब कोई ना कोई बहाने करती रहती है। पता नहीं, खुद तो चले गए और इसे छोड़ दिया मेरे कलेजे पर लौटने।